नसीहत करता हूँ, 10 रुपए की गुंजाइश है, 5 रुपए की गुंजाइश है, आप देकर जाएं, आपको स्वाब होगा। मैं अहमदाबाद की माँ बहनों को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। सबसे ज्यादा पैसे जो है हमें जो माँ और बहनों ने दिया आजाद, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। हर मोटर कार वालों को भी, सुजुकी वालों को भी, मोटरसाइकिल वाले को भी, लेडी वाहन वालों को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ।